दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग शुतुरमुर्ग पक्षी से संबंधित 25 रोचक फैक्ट्स को जानेंगे। दोस्तों, यह पक्षी अफ्रीका के वुडलैंड्स और सवाना क्षेत्रों में पाई जाती है। पहले यह पक्षी अरब प्रायद्वीप, एशिया और अफ्रीका में पाया जाता था, लेकिन अत्यधिक शिकार के कारण उनकी संख्या घटती चली गई। लेकिन इस पक्षी को अभी भी सभी महाद्वीपों के चिड़ियाघरों में देखा जा सकता है। फैक्ट्स नंबर 1, यह विश्व का सबसे बड़ा पक्षी है। फैक्ट्स नंबर 2, यह विश्व का सबसे भारी और अधिक ऊंचाई वाला पक्षी है, जिसका वजन 320 पाउंड और ऊंचाई 9 फीट तक हो सकती है। फैक्ट्स नंबर 3, शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता है क्योंकि इसका वजन अधिक और पंख छोटा होता है। इस पक्षी के पंख का फैलाव 2 मीटर तक होता है। यह अपने पंखों का इस्तेमाल दौड़ते समय संतुलन बनाने में और चूजों को धूप से बचाने के लिए करता है। फैक्ट्स नंबर 4, शुतुरमुर्ग को पानी पीने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि यह अपने भोजन में खाए गए पौधों से पानी प्राप्त कर लेता है। लेकिन जब इसे पानी का स्रोत दिखाई देता है तो यह फिर भी पानी पी लेती है। फैक्ट्स नंबर 5, शुतुरमुर्ग का जीवन काल जंगल में 40 से 50 साल तक का होता है, लेकिन चिड़ियाघरों में देखभाल के कारण इसका जीवन काल 70 वर्ष तक हो जाता है। फैक्ट्स नंबर 6, यह दुनिया का सबसे तेज थलचर पक्षी है, जो सामान्यतः 45 मील प्रति घंटा की रफ्तार से और आवश्यकता पड़ने पर 60 मील प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है। फैक्ट्स नंबर 7, नर शुतुरमुर्ग का पंख काला रंग का और पूंछ सफ़ेद रंग का होता है, जबकि मादा शुतुरमुर्ग का पंख स्लेटी भूरे रंग का होता है। फैक्ट्स नंबर 8, शुतुरमुर्ग के 3 पेट होते हैं और लंबी आंत होती है, जिससे भोजन को पचने में 36 घंटा तक का समय लग सकता है। फैक्ट्स नंबर 9, शुतुरमुर्ग की पसीने की ग्रंथियां नहीं होती हैं। फैक्ट्स नंबर 10, दोस्तों, शुतुरमुर्ग की आँख संपूर्ण प्राणी जगत में सबसे बड़ी आँख होती है। फैक्ट्स नंबर 11, शुतुरमुर्ग की आँख उसके मस्तिष्क से बड़ा होता है। इसके आँख का वजन 60 ग्राम और इसके मस्तिष्क का वजन 40 ग्राम के लगभग होता है। फैक्ट्स नंबर 12, शुतुरमुर्ग दिन में 3.5 किलोमीटर तक देख सकती है। फैक्ट्स नंबर 13, शुतुरमुर्ग की पैरों में केवल 2 उंगलियां होती हैं। फैक्ट्स नंबर 14, शुतुरमुर्ग की उंगली के अंदर के भाग में नाखून होती है, जो खुर के समान रहती है और इसका एक जोरदार वार शेर को भी मार गिरा सकता है, और इसके उंगली के ऊपर नाखून नहीं होते हैं। फैक्ट्स नंबर 15, शुतुरमुर्ग के समूह को फ्लॉक कहा जाता है, जिसमें 10 से लेकर 100 तक सदस्य होते हैं। फैक्ट्स नंबर 16, मादा शुतुरमुर्ग साल में औसतन 60 अंडे देती हैं और यह 40 से 100 अंडे दे सकती हैं। फैक्ट्स नंबर 17, नर शुतुरमुर्ग को रोस्टर तथा मादा शुतुरमुर्ग को हेन कहा जाता है। फैक्ट्स नंबर 18, शुतुरमुर्ग अंडा देने के लिए 30 से 60 सेंटीमीटर गहरा और 3 मीटर चौड़ा गड्ढा खोदती है, जिसे डंप नेस्ट कहा जाता है। यह एक सामुदायिक घोंसला होता है जिसमें 60 अंडों तक के वजन सहन करने की क्षमता होती है। फैक्ट्स नंबर 19, शुतुरमुर्ग के अंडे से चूजे निकलने में 42 से 46 दिन का समय लग सकता है। फैक्ट्स नंबर 20, शुतुरमुर्ग का अंडा दुनिया का सबसे बड़ा अंडा होता है, जिसका व्यास 6 इंच होता है और वजन 3 पौंड होता है। फैक्ट्स नंबर 21, शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे मजबूत सेल वाली अंडा होती है, जिसके सेल की मोटाई 2 सेंटीमीटर तक होती है। यह अंडा एक सामान्य व्यक्ति के भार को आसानी से वहन कर सकती है। यह अंडा वर्टिकली 220 केजी और हॉरिजॉन्टली 120 केजी तक का भार वहन कर सकती है। फैक्ट्स नंबर 22,
शुतुरमुर्ग के अंडे में 2000 कैलोरी ऊर्जा होती है, जो कि एक स्त्री के दिन भर के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसके लिए पर्याप्त है। फैक्ट्स नंबर 23, शुतुरमुर्ग का एक अंडा मुर्गी के 24 अंडों के बराबर होती है। फैक्ट्स नंबर 24, शुतुरमुर्ग के अंडे को सॉफ्ट बॉयल करने में 1 घंटा और हार्ड बॉयल करने में 1.5 घंटा तक का समय लग सकता है। फैक्ट्स नंबर 25, शुतुरमुर्ग का आहार छोटे पेड़ पौधे, बीज, फल फूल हैं, लेकिन कभी कभी ये सांप, छिपकली और कीड़ों को खा जाते हैं और ये अपने भोजन को पचाने के लिए कंकड़ और रेत खाते हैं और हमेशा 2 केजी कंकड़ पेट में लेकर चलते हैं। दोस्तों, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि यह वीडियो कैसा लगा और इनमें से कौन सा फैक्ट्स आपको ज़्यादा पसंद आया।